बात करेंगे कि कैसे आप अपने गले की खराश को दूर कर सकते हैं। आपको गले की खराश दूर करने के लिए क्या करना है? 10 ग्राम अनार के छिलके लेने हैं। जी हाँ, अनार के छिलके, और 2 लौंग पीस लेनी है। फिर इसको 2 कप पानी में उबालना है, छिलकों को और लौंग को। जब पानी आधा रह जाए तो इस पानी में थोड़ी सी फिटकरी को घोल लें। अब जब ये पानी ठंडा हो जाए तो इससे आप गरारे करें, गार्गल करें। दिन में ऐसा 1 बार करें। गले की खराश में आपको एक ही बार में आराम मिलेगा। समर्स में हो जाती है टैनिंग। धूप से आपकी स्किन झुलस जाती है। इस झुलसी त्वचा को कैसे सुंदर दिखा सकते हैं, कैसे आप खिले खिले दिख सकते हैं, आपको मैं बताती हूँ। लेकिन इससे पहले 4 राशियों की बात। मेष राशि वाले लोग घर के सामने गेंदे का फूल रखकर फिर काम पर जाएंगे। लकी समय शाम को 7:20। वृषभ राशि वाले लोग मल्टी कलर्ड या डुअल कलर का कंबल मौसम के हिसाब से या कपड़ा दान करेंगे। लकी समय दोपहर को 2:50। मिथुन राशि वाले घर में तोते की, पैरट की तस्वीर लगाएंगे या फिर अपने फोन पर लगाएंगे। दिन बहुत अच्छा बीतेगा। लकी समय सुबह 10:35। और कर्क राशि वाले लोग घर में नीम का पेड़ लगाएंगे। घर में जगह नहीं है, कोई बात नहीं, नीम के पेड़ के पास सफेद रंग का धागा छोड़ दीजिएगा। लकी समय सुबह 9:40। बच्चों के खास एज ग्रुप की बात करते हैं जिस समय उनकी डिसीजन मेकिंग पावर का स्ट्रॉन्ग होना बहुत जरूरी है। वो उम्र है 16 से 21। क्या कोई ऐसी एक्सरसाइज है जिससे बच्चों का दिमागी संतुलन तेज हो, उनकी ब्रेन डेवलपमेंट फास्ट हो? है, बताऊंगी। लेकिन इससे पहले आपकी स्किन को गर्मियों के मौसम में खूबसूरत बनाते हैं। मौसम बदलता है, तेज गर्मी से आपकी स्किन झुलस जाती है। ऐसी झुलसी हुई स्किन को कैसे आप वापस सुंदर बना सकते हैं, ये तरीका जानिए। सूरज की किरणों से आपकी स्किन को प्रोटेक्ट करने के लिए घर से बाहर निकलने से पहले 10 से 15 मिनट गुलाब जल चेहरे पर लगाएं, ओपन एरियाज पर लगाएं। फिर चाहे तो पानी से धो लीजिए या लगे ही रहने दीजिए। चेहरे के रैशेस जब धूप से आते हैं, दूर करने के लिए, स्किन को चमकदार बनाने के लिए गुलाब जल में बेबी पाउडर मिलाकर हफ्ते में 2-3 बार चेहरे पर लगाएं। 10 से 15 मिनट